हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको एक टिप देने जा रही हूँ जो कि आपको जब हिकअप्स आते हैं मतलब अटकड़ी से आपको 7 टाइम्स पानी पीना चाहिए। और है ना, जब आपको मेरे को जब हिकअप्स आते हैं तब मेरी मम्मा की हेल्प से मैं फिल्टर का वाटर पीती हूँ। ये बहुत फ्रेश होता है। और आप हमें कमेंट्स में बताइए कि आपको हिकअप्स आते हैं तो आप क्या क्या करते हैं। मेरे को अभी 5 मिनट में लगता है कि हिकअप्स आने वाले हैं। ओके, बाय बाय, बाय। सी यू नेक्स्ट वीडियो।